अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू जॉब टेस्ट प्रिपरेशन कम्पिटिटिव एग्ज़ाम। दोस्तों, नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज की वीडियो में हम आपको पीओ बॉक्स नंबर 1114 एटॉमिक एनर्जी की वैकेंसीज़ के बारे में बताएंगे, जिसमें पूरे पाकिस्तान से मेल और फीमेल अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी बड़ी तादाद के अंदर वैकेंसीज़ की अनाउंसमेंट हुई है। आज की वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे। आपने वीडियो को गौर से देखना है, एंड तक वीडियो देखनी है और वीडियो को स्किप नहीं करना। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल जॉब टेस्ट प्रिपरेशन कम्पिटिटिव एग्जाम्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के ऊपर लाजमी प्रेस करें ताकि आपको डेली बेस पर जॉब अपडेट जो है वो मिलती रहे। अब चलते हैं डिटेल एडवर्टीजमेंट की तरफ। Public notice number 1/2021 career opportunities. A public sector organization is looking for highly energetic, talented, qualified, and competent Pakistani nationals for a point against the following miscellaneous positions on contract regular basis. Candidate fulfilling the requisite criteria as mentioned against each post may apply for consideration. सबसे पहले हमारे पास जो सीट है वो टेक्निकल 1 टेलीकॉम स्पेशल पे स्केल 4 और ये रेगुलर बेसिस के ऊपर है। 3 ईयर टीएई टेलीकॉम फर्स्ट वीएन फ्रॉम रिकग्नाइज पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट। कैंडिडेट हैविंग प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस विल बी प्रेफर्ड। टेक्निकल 1 मैकेनिकल स्पेशल पे स्केल 4 रेगुलर बेसिस के ऊपर सीट है। इसमें भी 3 ईयर टीएई मैकेनिकल चाहिए और फर्स्ट वीएन फ्रॉम रिकग्नाइज पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट और प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस प्रेफर किया जाएगा। टेक्निकल 1 HVAC SPS 4 रेगुलर है। 3 ईयर DAE रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनर फर्स्ट वीएन और प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस प्रेफर किया जाएगा। टेक्निकल 1 सिविल स्पेशल पे स्केल 4 रेगुलर बेसिस के ऊपर है। 3 ईयर DAE सिविल और प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस प्रेफर किया जाएगा। साइंटिफिक असिस्टेंट 1 स्पेशल पे स्केल 4 रेगुलर बेसिस के ऊपर है। BSc फर्स्ट वीएन फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स। जूनियर असिस्टेंट 1 एडमन स्पेशल पे स्केल 4 रेगुलर बेसिस के ऊपर सीट है। BCS BPA लाइक ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट मार्केटिंग IT सप्लाई चेन मैनेजमेंट। 2 ईयर फर्स्ट वीएन और BBA BSc फर्स्ट वीएन आर इक्वलेंट टू द अदर एडमन रिलेटेड क्वालिफिकेशन एज पर हायर एजुकेशन कमीशन स्टैंडर्ड। जूनियर असिस्टेंट 1 अकाउंट्स स्पेशल पे स्केल 4 रेगुलर है। BBA फाइनेंस एंड बैंकिंग 2 ईयर with first VN or BCom. First VN are equivalent to the other finance related qualification as per Higher Education Commission standard. Caretaker 2 स्पेशल पे स्केल 4 रेगुलर बेसिस के ऊपर सीट है। इंटरमीडिएट और 11 साल एक्सपीरियंस। टेलीकॉम ऑपरेटर 1 स्पेशल पे स्केल 4 रेगुलर सीट है। इंटरमीडिएट फर्स्ट वीन और 8 साल का एक्सपीरियंस। सीनियर माली स्पेशल पे स्केल 3 कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के ऊपर सीट है। मैट्रिक 2 ईयर सर्टिफिकेट ट्रेनिंग इन floriculture, horticulture from higher education from recognized government institute. Metric preference preferably first VN 1 year diploma in floricultures and landscaping from the recognized government institute. Waiter 1 special pay scale 3 contract basis के ऊपर सीट है। मिडिल 10 ईयर एक्सपीरियंस। मैट्रिक 5 ईयर एक्सपीरियंस। टेलीकॉम ऑपरेटर 2 स्पेशल पे स्केल 3 कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर सीट है। इंटरमीडिएट और 2 ईयर रेलिवेंट एक्सपीरियंस। कुक 2 स्पेशल पे स्केल 2 कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर सीट है। मिडिल विद 5 ईयर ऑफ रेलिवेंट एक्सपीरियंस। ड्राइवर 3 स्पेशल पे स्केल 2 कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर सीट है। मैट्रिक सिविल ड्राइविंग लाइसेंस LTV HTV विद 3 ईयर ऑफ ड्राइविंग एक्सपीरियंस। मिनिमम हाइट फॉर द कैंडिडेट शुड बी 168 सेंटीमीटर। एलिजिबिलिटी अप्लाई कैसे करना है? IB पोर्टल http://202.83.172.179 होम पे जाकर 15 डेज़ के अंदर अप्लाई करना है। प्रिस्क्राइब क्वालिफिकेशन फर्स्ट VN और फाइनल डिग्री के अंदर। एज जो है वो 35 साल से ज़्यादा ना हो और 18 साल से कम ना हो। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है वो हायर एजुकेशन कमीशन रिकग्नाइज इंस्टीट्यूट से हो। और रिक्वायरमेंट डिग्रीज जो हैं वो गवर्नमेंट बोर्ड्स और HEC से एफिलिएटेड हों। शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट को टेस्ट और इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाएगा। एनी कंसीलमेंट ऑफ एप्लीकेशन इंफॉर्मेशन जो है वो सब्जेक्ट टू कैंसिलेशन ऑफ कैंडिडेचर है। रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ करेक्शन ऑफ डेटा जो है वो कैंडिडेट्स के ऊपर डिपेंड करता है। एप्लीकेशन अगेंस्ट द SPS2 एंड SPS3 शैल बी ऑन कॉन्ट्रैक्ट बेसिस। यानी SP3 के अलावा बाकी सारी सीटें SP2 और SP3 के अलावा बाकी सारी सीटें
परमानेंट बेसिस के ऊपर, रेगुलर बेसिस के ऊपर हैं। शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट को जो है वो जो क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस पे पूरा उतरते हैं उनको टेस्ट और इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाएगा। सिलेक्टेड कैंडिडेट जो है वो पाकिस्तान में किसी भी जगह पोस्ट किए जा सकते हैं और टेस्ट और इंटरव्यू के लिए अपेयर होने के लिए कोई ट्रैवलिंग अलाउंस या डेली अलाउंस नहीं दिया जाएगा। ये एडवर्टीजमेंट दी है सीनियर एडमिन ऑफिसर पर्सनल, पीओ बॉक्स नंबर 1114, GPO Islamabad. If you have any query, you can contact on 051-920-9032-9 extension 2611. That's all about today's video regarding vacancy announcement 8 PO Box number 1114 GPO Islamabad. We will come soon inshallah more videos. Please subscribe our channel and click on bell icon for more updates. Please like, share, watch our videos and support us. Thank you.